सब्सक्राइब कीजिए फिटनेस फ्लेम चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं फिटनेस फ्लेम। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे गुड़ से हम सर्दी और जुकाम से राहत पा सकते हैं। इसके लिए मैं एक घरेलू नुस्खा बताऊंगी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सर्दी जुकाम होने से हमें बहुत परेशानी होती है। अगर हम किसी बिजनेस मीटिंग में हैं और हमें लगातार छींकें आने लगती हैं, तो आप समझ ही सकते हैं कि हमें कितना इंसल्ट फील होगा। साथ ही साथ हमारा काम पर भी ध्यान नहीं लगेगा। ये छोटी सी सर्दी जुकाम हमारे दिमाग को फ्रेश फील नहीं करने देती। इसी सर्दी जुकाम की परेशानी से छुटकारा पाने के लिए मैं एक घरेलू नुस्खा बताऊंगी। इसके इस्तेमाल से आपके सर्दी जुकाम की परेशानी मिनटों में ही खत्म हो जाएगी। इसे बनाने के लिए हमें जो रेमेडी चाहिए वो है 50 ग्राम गुड़, अदरक का छोटा टुकड़ा, 20 से 25 तुलसी की पत्तियां और 1 गिलास पानी। 1 गिलास पानी में 50 ग्राम गुड़, अदरक का छोटा टुकड़ा और 20 से 25 तुलसी की पत्तियां डालकर हम बॉईल करेंगे। इसे हम तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये आधा ग्लास ना हो जाए। फ्रेंड्स, जब ये बॉइलिंग प्रोसेस खत्म हो जाए तब हम इसे अच्छे से फिल्टर करके पिएंगे। ये काढ़ा आपको सर्दी और जुकाम की परेशानी से मिनटों में ही राहत पहुंचाएगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि गुड़ से हमारी जुकाम को कैसे आराम मिलेगा, तो मैं आपको बता दूं कि गुड़ स्वभाव में गर्म होता है और इसमें आयरन और कैल्शियम जैसे तत्व पूरी मात्रा में मौजूद होते हैं। गुड़ विटामिन ए और विटामिन बी का बेहतर स्रोत है। आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड यदि कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स।